अरे बाप रे, अंबानी जी की डाइनिंग टेबल का प्राइस जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। दरअसल दोस्तों, एक दिन अंबानी जी दुनिया के सबसे बड़े कारपेंटर के पास फोन करते हैं और कहते हैं कि कल मेरे यहाँ एक बर्थडे पार्टी है और मेरे यहाँ डाइनिंग टेबल नहीं है। जो पहले वाली थी वह टूट चुकी है, तो मुझे ऐसी डाइनिंग टेबल बनाकर दो जिसे देखकर सभी लोग आश्चर्यचकित हो जाए। तो ये कारपेंटर कहता है कि उसके लिए तो फिर 3 करोड़ रुपए लगेंगे। तो मुकेश अंबानी जी कहते हैं कि 3 करोड़ की जगह 4 करोड़ मिल जाएंगे अगर डाइनिंग टेबल सबको पसंद आया तो। लेकिन अंत में इस बंदे ने ये क्या चीज बना दिया, उसे देखने से पहले जो भी इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेगा उसे रास्ते में 500 का नोट मिलेगा। अंत में यह लड़का एक कमाल की डाइनिंग टेबल बना देता है और ये डाइनिंग टेबल अंबानी जी को बहुत पसंद आती है। फिर ये इस 4 करोड़ रुपए दे देते हैं।